हेलो व्हाट्सअप गाइस, स्वागत है आप लोगों का मेरे चैनल थंडर गेमिंग पे। तो गाइस यार, आज हम लोग खेल रहे हैं पबजी मोबाइल। और गाइस, आज की वीडियो कैसी लगी कमेंट में बता देना यार। और अगर आप नए हो तो प्लीज़ यार चैनल को सब्सक्राइब कर देना, वीडियो को लाइक कर देना और नोटिफिकेशन बेल दबा देना, ताकि मेरी हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको जल्द से जल्द मिल सके। गाइस, आज की वीडियो को एंजॉय करिए और कमेंट में मुझे बताइएगा कि वीडियो कैसी लगी, मेरा गेम प्ले कैसा है। टिल देन टेक केयर वीडियो। चलते हैं गेम की तरफ। तो गाइस यार, यहाँ पे मैं इसलिए नॉक हो गया यार, क्योंकि मुझे एआर गन नहीं मिली थी। और यार मुझे आदत है एआर गन ही से खेलने की, तो आप मतलब समझ ही सकते हो शॉर्ट गन से अब क्या ही बंदा मारूंगा मैं। तो गाइस यार, यहाँ पे एक किल मिलती है और मुझे यहाँ पे जल्दी से जल्दी निकलना पड़ेगा यार, क्योंकि मेरे पास मतलब मेडकिट वगैरह कुछ भी नहीं था। और मेरी हेल्थ भी आप लोग देख ही रहे हो क्या ही है मेरी हेल्थ। मैं सोचता हूँ अब यार उस बंदे को लूटूँ ना और सीधे यहाँ से निकलूँ, ताकि मतलब सरवाइव कर पाऊँ लास्ट तक एकदम। एक किल तो मतलब मिल ही गई थी मुझे, आगे का देखना था क्या होगा। तो गाइस यार, वीडियो को लास्ट तक देखना प्लीज़ यार, स्किप मत करना है। वीडियो को बहुत मज़ा आने वाला है यार, बस देखना आप लोग वीडियो को। तो यार, अब मैं कंटेनर पे तो नहीं चढ़ रहा था, क्योंकि अभी आपने देखा कंटेनर पे चलने के बाद मेरी क्या हालत हुई थी। यार ये वाली वीडियो पे तो आप लोग होप मज़ा आया होगा यार। आज के लिए बस इतना यार, मैं आपको मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में। टिल देन टेक केयर एवरीबॉडी एंड बाय।